हेलो दोस्तों, क्या आपको पता है कभी कभार फ्री टाइम में बैठे बैठे हम ऐसे उंगलियां चटकाते हैं। क्या इससे हमारे बोन्स पे कुछ असर पड़ता है? क्या ये सही आदत है? क्या इसे हम करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? तो इसकी सही जानकारी के लिए हमारे इस वीडियो को पूरा जरूर देखिए। तो मैं आपको बोलूँगा कि जैसे कि आपको पता ही होगा कि हमारे इस बोन्स को जो जॉइंट्स होते हैं उसके अंदर मूविंग करने के लिए एक लिक्विड होती है और लिक्विड के अंदर कुछ बबल्स क्रिएट हो जाते हैं मूविंग के दौरान, और उसे हम जब प्रेस करते हैं तो वो ब्रस्ट हो जाता है जिससे एक आवाज़ आती है। एक नॉर्मल चीज़ें हैं और ये कोई बुरी आदत नहीं है। ऐसी जानकारी के लिए हमारे इस वीडियो को जरूर शेयर करिएगा। थैंक यू सो मच।